सेठ अभी नहीं आके भी क्या उखाड़ लेता। ऐसा बेटे आगे क्या उखाड़ लेता ऐसा वो हमारे हो। अरे मैं तेरे को दे उसको दे रहा तो पोटा मारा टेबल को मारा रे देखो पानी डालो ना बोला मैं टेबल को सब बोला तोड़ दे क्या रे सुबह से कस्टमर आया नहीं आया एक कस्टमर ने आया क्या हमारे में मशीन खराब हुई कपड़े धोना दम सेंटर में तभी कंप्लेन बुक करा देंगे। क्या रे भाई सुबह से कस्टमर आने आ रहे सेठ कस्टमर आ रहा कस्टमर आ वालेकुम सलाम चलो नहीं भाई गुड्स की दुकान है ये तो तुम सर्विस सेंटर को आके कैसे बता कर नहीं वॉशिंग मशीन खराब हो गई क्या आवाज समझ में नहीं आ तो मैं टेक्नीशियन को भेज के जरा देखने लगा जरा जल्दी करो मैं घर में मेरे से कपड़े धुला देर को पे हाथ हाँ चलो भाई अरे सामान ठीक है मैं चलो भाई मेरी वॉशिंग मशीन ऐसे आ रही है घर में जगह नहीं बनानी ठीक है बता दे भाई 2 दिन ओवर हो जाता है मेरे को खोलना पड़ता है 2 घंटे में जाके आ जाऊंगा जब तक ठीक है Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. 2 hours later. पैसे लूटना है अपने को भाई हम जल्दी आएंगे दुआ लगा दो पहुंच देंगे अपन हफ्ता भी बन गया होंगे ना अच्छा करते हैं सर्विस सेंटर वाले अरे मैं बन गई थी वॉशिंग मशीन भाई कहाँ गई थी ना भाई तुम्हारी मशीन बन गई तो भाई कितने में भर गए पैसे 850 8,850 जान ना भाई मैं 9,000 में तो मशीन लिया तुम मशीन क्या करे तुम मशीन को मशीन की बॉडी छोड़ दी पूरे स्पेयर पार्ट चेंज कर दिया हमने स्पेयर पार्ट में प्रॉब्लम था और बॉडी को भाई ये क्या है क्या 7,000 में कर दो 8,000 में फाइनल कर भाई तुम्हारी ना मेरी 7,500 में कर दो तुम्हारी ना मेरी नहीं फाइनल रेट बोल दूंगा 7,999 दे दो 1 रुपया तो कम करे ना भाई 1 रुपया भी तुमको बहुत मुश्किल से कम करना